माशाल्लाह। ये वही है थर्ड, अभी दो दांत निकाले भी दोंदा हुआ ही है माशाल्लाह। साजी आप आ रहे हैं। हाँ चल फड़ चल लो जी यारो आइए फेस देखें उसका ठीक है, बहुत शुक्रिया, लेके जाए इसको। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू अवर वीडियो। आज हमारे साथ हैं साहिल भाई और हम जा रहे हैं मुकाबला देखने। साथ है हमारे अजान लाला, कासिम जट और भाई नुकरा लकी ना है तेरा दोंदा, इसका नाम है जी उमर दोंदा और वो हमारा कट्टा। तो आज अभी हम जा रहे हैं जी मुकाबला देखने, जो कि हो रहा है शेखुपुरा रोड पे, कोट अब्दुल मालिक, जहाँ पे बकरे, दुम्बे, भेड़े, बछड़े, सारे जानवर आ रहे हैं। ऐसे ही है हाँ जी, ये हम अपना जानवर लेके जा रहे हैं और उधर और जानवर आएंगे। अभी फिलहाल ये कैमरा आप पकड़े भाई, वो भाई को नज़र नहीं आ रहा। साथ साथ हम बनाते हैं वीडियो, साथ साथ देते हैं आपको इंफॉर्मेशन। जहाँ पे जो मुकाबला है वो जी है शेखुपुरा रोड पे, कोट अब्दुल मालिक जगह है। आप बहुत प्यारे लग रहे हो। अच्छा जी लाला जी, थैंक यू, तालियां। तो उसके साथ साथ जी की नाम है भाई जी ਤੁਹਾਡਾ? तो अभी टाइम हो गया जी, ये देखे जी 1 बज गया। ये घड़ी भी नवी आई है ना मैं आपको दिखा रहा हूँ। टाइम हो गया जी 1:03। अब हम निकलने लगे, मुकाबला शुरू हो जाना 2 बजे से लेके सुबह 4:30-5 बजे तक। काफ़ी हद तक मुकाबले जो ख़त्म हो गए। जो हमारे वाले ग्रुप का जो था, जिनसे हमने बकरा भी बाय किया है, वो गए हैं उधर अपना छतरा लेके। छतरे का नाम है जी बादशाह। उसकी दुम्बे अपने इछरा, समनाबाद की गिरदोनवा के जो इलाके हैं अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे हैं। लेकिन मज़े की चीज़ ये और बड़ी चीज़ ये है कि वहाँ पे ऑलरेडी बड़े बड़े नामवर कारोबारी, क्योंकि हर बंदे की अपनी हैसियत है, जितना गुड़ डालना उतना मीठा होना है। वहाँ पे बड़े बड़े ऐसे कारोबारी रईस लोग हैं जो कि इस चौक में हैं। तो अभी उधर जाएंगे, उधर की ताज़ा तरीन सूरत हालात से आपको आगाही देंगे, साथ साथ वीडियो बनाएंगे। तो मिलते हैं फिर डायरेक्ट मेले में जाके। अभी हम आ चुके हैं जी, ये आ गई हैं जगहें। मेरे ख्याल से ट्रक के अंदर भी कुछ है जानवर। ये सारी रोड पे लंबा चौड़ा सिस्टम है। पहुंच चुके हैं जी हम, ये तकरीबन पहुंच गए हैं। रात के हो गए हैं 1:45। ये लोग शौक करके, कुछ लोग शौक करने आए हैं, कुछ शौक करके जा रहे हैं वापस। ये गाड़ियाँ शाड़ियाँ लगी हैं। अभी ये बसों के अंदर, पिकअपों के अंदर ध्यान रखना, इनमें जानवर होंगे बड़ा खूबसूरत। तो अभी इंशाल्लाह लोगों के जानवर तो पहुंच गए हैं। हमारा जानवर वो बैठा हुआ है। हाँ जी, हम अमीर बंदा है भाई, हमारा सिस्टम है हमारा में डालेंगे आने वाला। हाँ जी इंशाल्लाह जी। हमारे 2 चैनल है, दोनों चैनलों के लिए हम वीडियोस बना रहे हैं। सही है ना? ये हमारा क्या है पता नहीं कि ये। तो अभी अंदर जाते हैं, अंदर जाके दिखाते हैं सारे मामला। ये हमारा है साहिल भाई खान, ये हमारा ड्राइवर है। गाड़ी चलाने के लिए हमने इनको साथ लिया है क्योंकि ये गाड़ी अच्छी चलाते हैं। हम कल सफ़र करके आए, थके हुए हैं गला भी इसलिए थोड़ा सा नासाज है। गाड़ी शाड़ी करो और बस अभी फ़िलहाल अंदर चलते हैं तो दिखाते हैं आपको। फिर ऊँट आए हुए हैं और ऊँट का खुआम देखें। ओ भाई आगे हो जरा, माशाल्लाह ये शौक वाले जानवर हैं जी, सारे के सारे नायाब जानवर। अभी गाड़ी से उतर नहीं सकते क्योंकि हमने माशाल्लाह ये कम अज़ कम इसने इसकी शीशा नीचे करो भाई, शीशा नीचे करो। अभी इसकी आस्किंग, अगर आप रेट पूछेंगे, इसकी आस्किंग करेगा कम अज़ कम 25 लाख माशाल्लाह। ये चीज़ ये देखने हम आए हैं। ये मंडी का कंसर्न इस चीज़ के साथ बिल्कुल भी नहीं है। इस चीज़ का ताल्लुक है दिल के साथ और शौक के साथ। हाँ जी लाला जी, कुछ पसंद आया? पसंद आया कुछ आपको? ओके जी, बाकी दिखाते हैं अंदर जाके। इधर आओ लाले को बीच में लाओ ना, माशाल्लाह। चलो जी, ये था मेला और ये हमारा तो अपनी तरफ घर, ये हमारा गहना। ये माशाल्लाह कजरे, दुम्बे, बच्चे
ये माशाल्लाह जो केज में बच्चे बंद हैं ये हैं जी कजला छतरा, ये इतने कहते हैं कुत्ता, ये भी कजला है, ये भी कजला। लाले को वीडियो में लाओ। लाले लाले घूमे सामने आ जाओ। लाले के तो भी करांदे ये लाले के साथ साथ ले आए यार। आइए आओ जी, इसके साथ साथ हम आपको दिखाते हैं आगे। माशाल्लाह जी ये सारे कजले वाले हैं, ये सारे छतरे, ये कजले बच्चे हैं आगे माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह ये बकरा आ गया। ये कौन सी नस्ल है? केड़ा भला? ये मुझे वो लग रहा है क्या नाम लेते हैं अभी यार, मदर भाई के पास दिया था ये अबलक मेरे ख्याल। अबलक, ये टेढ़ा आ गया। ये टेढ़ा आ गया जी, टेढ़ा का शौक हमारा टेढ़ा किधर गया? साडा टेढ़ा ते ले आओ। हमारा टेढ़ा ये जी मुंदरा। आप ये मुझे पकड़ाएं, मुझे समझ आ गई है बस। माशाल्लाह ये चक्की दुम्ब आ गया, गुलाम मुस्तफा करीम माशाल्लाह माशाल्लाह। ये चक्की दुम्ब है माशाल्लाह। ये चक्की दुम्बे को भी 3-3 4-4 बंदे लेके जा रहे हैं। उसके साथ ये टेढ़ा खूबसूरत सा भाई गोश्त है माशाल्लाह, बहुत बहुत हसीन, बहुत खूबसूरत। भैया आप साथ आए, आपने सिर्फ साथ आना है। इधर आओ, आपकी वीडियो भी बनानी है, इधर आए। पकड़ो इसको जरा। ये हमारा लाला आ गया डरते हुए, क्योंकि अब ना यहाँ पे इसी तरह की वीडियो बना सकते हैं। लाला ये तेरे साइज का है, तू तो बराबर ही हो, तुसी तो बह बू भी सकते हो। लाला और तू एक साइज की हो। ये तेरा घोड़ा है, लाले के हिसाब से एक घोड़ा है माशाल्लाह। ये वाली कौन सी नस्ल है खुसरी? ये अबलग है, वो वाला वो कौन सा है? केड़ा है ये जी माशाल्लाह अबलग है। वो नहीं वहाँ पे वो है ये उसके साथ साथ ये आगे चलते हैं, आगे जाके दिखाते हैं। और ये हमारे साहिल भाई पहली दफा किसी मेले में आए हैं और ये परेशान हो गए हैं कि क्या है। दरअसल जानवर में आगे घबरा जाता ना माशाल्लाह। उसके बाद ये कजला आ गया, देखो ये थोड़ा सा तंग हो गया, ये देखो इसका पेड़ खराब हो गया कजले का। वो उनको परेशानी पड़ गई, उनकी शक्लें देखी, ये देखिए जी एक्स्ट्रा डाइट की वजह। वो नीचे देखो उसका पेड़, वो नीचे देखो भाई तुम के पास ये मोशन लग गए। अल्लाह ताला आफियत करे। ये उसके बाद बकरे शकरे आगे माशाल्लाह, सारे खूबसूरत बड़े बकरे माशाल्लाह जी। राजनपुरी बिग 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 गॉड, बिग बिग बी के नाम से है ये। उसके बाद ये माशाल्लाह जिन लोगों के यहाँ पे जानवर आए ये माशाल्लाह। ये क्या आया जी? ये क्या है जी? ये क्या ये छोटा टेढ़ा आ गया। ये माशाल्लाह कजले, ये माशाल्लाह सारे बड़े बकरे आ गए हैं, सारे के सारे माशाल्लाह खूबसूरत बेहतरीन नायाब। ये मेले के अंदर आ गए हैं। उसके साथ साथ ये माशाल्लाह भाईजान वो देखो, वो बकरा है कि जिन है, ये देखो वो जिन है, वो इंसान। ये देखो माशाल्लाह, इनकी लंबाई देखो, खूबसूरती देखो माशाल्लाह। ये कजले पक्के प्योर कजले कमाल के माशाल्लाह। इनका नकोरा चेक करें, नकोरा ये नकोरा है भैया। इसके अलावा जो ये माशाल्लाह ये अभी जिन्होंने तोहफे छुपाए हुए हैं, ये भी सारे ही तोहफे छुपे हुए हैं। ये आहिस्ता आहिस्ता निकलेंगे। इसको दिखाता है ये माशाल्लाह खूबसूरत कमाल बेहतरीन माशाल्लाह। वो देखो मालिश हो रही है, छतरी की मालिश ये मालिश हो रही है, फ्रेश रहे। इसके साथ ही आगे आपको बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह फखरे। ये देखिए ये माशाल्लाह ये कजला छतरा जी, ये लस्सी है, उधर कजला छतरा, उसको लस्सी पिलाई जा रही है। ये जी पिलाई जा रही लस्सियाँ।
माशाल्लाह माशाल्लाह। ये जी माशाल्लाह लस्सियाँ पिलाई जा रही हैं क्योंकि इनका भी खूबसूरती का भी और वज़न का भी वज़न का भी मुकाबला मुकाबला है। है। और एक ये हमारे पास भी एक खराब है माशाल्लाह से। ब्लैक वाले लो बॉस, ये भी डालो उसको। इसमें डाल दो। खा लो जियो खान साहब ऊँट लेके जा रहे हैं। ये हमने खाना है। ये उसने तो मेरे एनिमल आपके देखने वालों क्लीन फ्रीजियन का क्रॉस है जिसकी वजह से इसकी टांगें ज्यादा ऊंची हैं। बराए। आओ नहीं वो अम्मी इनकी नहीं है, इनकी नहीं है, इनकी खाला है। हाँ, चलो ये टाइम मिलना चाहिए। आ जाओ जी, आजो आजो आजो। ये तीसरा बच्चा है, सारे खूबसूरती में है माशाल्लाह। आप एक चीज नोट करें, खूबसूरती में कभी भी सींगों वाला वेड़ा नहीं आता। ओ बब्बर शेरा, बैठा रहा बैठा रहा। जी उस्ताद जी, इस कलर पे आप कभी भी नोट कर लें, खूबसूरती में सिंगों वाला बेड़ा कभी भी, उस तरह का बेड़ा कभी भी नहीं आता। और उसके पैसे भी कम है। कोई नहीं, ढालो खैर, उन्हें केड़ा दफ्तर जाना। माशाल्लाह, ये खूबसूरती में नंबर 1 माशाल्लाह, कोई जोड़ नहीं है। और ये गुलाई शुलाई इसकी माशाल्लाह। अब भाई तुम इसका भी बोलेगा, इसका 12 लाख दिए तो ये सही है। चलो साजी उड़ जाओ। लो जी यारो, आह माशाल्लाह, ये तो 15 लाख बनता है। नहीं वो अपने अपने शौक की बात है, जिन्हें जो चीज पसंद आए। अब ये देखिए ना, ये जो काले बड़े हैं ना, इनमें ऑस्ट्रेलियन फ्रीजन का क्रॉस है। कोई भी नहीं कह सकता कि इसमें वो ये पता नहीं की, मैं भूल गया दसना। यहाँ पे क्या हो रहा है? चल रे, ये माशाल्लाह चले। ये उसके बाद ये जानवर है खूबसूरती में नंबर 1। चलो चाचा जी उड़ जाओ। चाचा उठ गया माशाल्लाह। सारे बड़े वो तो सानू कोई देखदा होएगा ना, चपेड़ा भी मारती। आइए, ये भाई 7.5 लाख और आपका नंबर बताओ भाई अपना। वो लोरी ब्रांड है, ये 2027 की कुर्बानी है। वो फ्री में देगा, जो बड़ा लोग है उसको फ्री दे देंगे। फ्री वाला तुम्हें फायदा हो जाएगा। तो आज जी वो तो आप शो करना है, तुम्हें हमें डराता है। खा लेना, ये देखें तो मेरे देह से नकली गुजर रही है यार। ब्राह्मण, अगर कई लोग ये कहेंगे कि ये ब्राह्मण है, बिल्कुल भी नहीं है। कंफर्म बात है, बिल्कुल भी नहीं। ब्राह्मण का जो पाँव का साइज है ना, वो कम से कम 12 से 13 इंच चौड़ा होता है। वो
गुलाई में। बाकी हमें तजुर्बा नहीं है। हमारे साथ मौजूद है उस्ताद जबरान बादशाह। जबरान भाई आप कैसे हैं? नहीं आपको ये जबरान भाई का वजन करते हैं, इनको भी हमने लगानी है 4 लीटर लस्सी पी लो। चलो भाई पीछे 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 भाई पीछे सिर्फ 35 किलो। आजो ताज जी ठीक है जी। ये थोड़ी सी बीच में हंसी मजाक हुई ताज बैठे देखने आए हैं, उसके बाद चलते हैं वापस क्योंकि वहाँ पे अब शौक शुरू होने वाला है जी। अभी शौक हो जाएगा कजलों का शुरू, कजलों का शौक साथ साथ हमने करना है। और जो हमारे वाला है जिसका नाम है बादशाह कजला आया हुआ माशाल्लाह, उसका लस्सी का टाइम हो गया है। अब जो शौक है जिस वजह से दुनिया आई हुई है वो अब शुरू हो गया। वो से 1.5 लाख रुपया भाई। ये जो ये बकरा जा रहा है ठीक है, इस बकरे का हमने 1.5 लाख लगा दिया। भाई ने हमारी तरफ ऐसे देखा कि शायद उनके पास चोरी होती ना, उन्होंने 100 दफा अंदर से ऐसे मार देंगे। आजे वो बकरा दिखाए माशाल्लाह, आजे भाई ये टापरा आ गया। फाइट भी हो गई है। ये टापरा ये दिखाया जी कजला। ये भाइयों बकरा पा दिया छिगा जानवर है। वजन कराया इसका बहुत? कितना वजन है? 96,500 ठीक है, बहुत शुक्रिया लेके जाए इसको। चल भाई शहजादे चल भाई माशाल्लाह। चल भाई बब्बर शेरा। रोजी कितनी उम्र है इसकी? कितनी है ये दोनों के दाम कर रहे हैं माशाल्लाह। थर्ड आया माशाल्लाह। ये वही है थर्ड, अभी दो दांत निकाले भी दोंदा हुआ ही है माशाल्लाह। ये माशाल्लाह। इसे नाम क्या है इसका? नाम क्या है? बबलू। लो जी साडा भी बबलू है। ये बबलू है 123 किलो माशाल्लाह इसका वेट हुआ है। अभी इसने दोंदे के दांत निकाले ही हैं। बहुत खूबसूरत शेरों वाली लुक है इसकी। फेस इसका माशाल्लाह बहुत खूबसूरत माशाल्लाह। भाई अपने बच्चों को इस तरह के शौकों में लगाएं ताकि वो नशे से, लड़कियों से, उल्टे कामों से दूर है। ये मैसेज है एनिमल हब वालों का। अपने बच्चों को जानवरों का शौक लगाएं। एक तो शौक हलाल है, ये वाला शौक नबी पैगंबरों का है। इसमें फ़ायदा होगा आपको भी, आपके बच्चे आपकी नज़रों के सामने रहेंगे, उनका शौक आपके सामने रहेगा, आपको इस चीज़ से बड़ा फ़ायदा होगा। अभी कजलों के शौक शुरू हो गया है। जो कजलों को राशन रूशन है वो कजलों को राशन मिल रहा है, तो इंशाल्लाह आज फिर दिखाते हैं हमारे कजलों। ऐसे ही लेते हैं टोकरा ने बीच बीच में माशाल्लाह। खूबसूरती में नंबर 1। वजन अभी इसका अभी नॉमिनेट हो जाएगा। इसका वजन कितना आया है अभी माशाल्लाह? ये छतरी का 145 किलो, इस छतरी का 145 किलो वजन हो गया है। तो अभी सारे छतरे टूल रहे हैं। हमारा जो आया जानवर बादशाह, उसका अप्रोक्सीमेटली तकरीबन उम्मीद है 170-75 क्रॉस करेगा इंशाल्लाह। कजलों में मिट्टू बादशाह माशाल्लाह। फेस देखें उसका, जिन्ना वाला फेस है माशाल्लाह। वही मिट्टू बादशाह वो चौके ला रहे हैं। मिट्टू बादशाह बेड़े जैसे इसका मुंह है। मिट्टू बादशाह फुल हैवी माशाल्लाह। ये
तीन बकरे आ गए। भैया की रोक रहा। नहीं तुझे दसी शाह जी आप ये अल्हम्दुलिल्लाह तुझे ये शाह जी आप आओ। नहीं नहीं बस ठीक है वीडियो है ये अल्हम्दुलिल्लाह ये दरवाजा खोलो। माशाल्लाह माशाल्लाह वो किधर निकल गई आप निकल गए नजर ही नहीं आए यार पता ही नहीं चले यार साथ ही ज्यादा ला ये कूलर जरा उधर करो भाई ये कूलर बढ़ना जरा कूलर बढ़ के थोड़ा आगे करो
या सब रखो थले रखो एक मिनट लो जी मेला हो गया खत्म ये सामान से अंदाजा हो रहा हमारे जो जिनकी तरफ से मैं आया था टीम गेस्ट उनका जी एक फर्स्ट पोजीशन आई है जो हमारे वाला बकरा था रॉयल बट वाला वो फोर्थ पोजीशन पे आया है तो इसी के साथ साथ टाइम हो गया जी 7:30 तो हम जा रहे हैं अपने घर को वापस क्योंकि अभी जो कप मिलना था शील्ड वगैरह मिलनी थी जो भी तोहफे था मिलने थे इधर हूँ भाई उसमें भी तकरीबन तकरीबन 2 से 3 घंटे और वैसे भी बकरे को खाली करने के लिए 2-2.5 घंटे चाहिए होते हैं तो उतना टाइम हम नहीं गुजार सकते थे यहाँ पे क्योंकि मेरे साथ जो लौंडे थे वो बेचारे थक गए हैं हार गए हैं एनर्जी उनकी खत्म हो गई है अभी शादीशुदा हो गया ना तो सारे चारों तो तक रहे हैं तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में तू इतने गड्डी जी समान रख रहे हैं बेलियों दुध लेके आ जैसे मोटे वाले ये लम्मा पा सार में कहती हैं बोतला कटी है चाचा मन कहंदा लो जी वीडियो को यहाँ पे करते हैं एंड यार उसी की चाहिए ना लाइक करें सब्सक्राइब करें कॉल हो गया की कहिए लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को टूम करें मेरे जिन्ना गोबर इकट्ठा होया तुसी ना सब्सक्राइब करो जिन्ना गोबर इकट्ठा होया सारा ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ अल्लाह हाफिज